अस्सलाम वालेकुम। न्यू वीडियो में खुशामदीद। आज हमारे पास वाइल्ड रेसर ट्रक है। आज इसका हम रिव्यू करने वाले हैं। इसका हम स्पीड टेस्ट करेंगे और इसका हम लोडिंग टेस्ट करेंगे, ये कितना लोड उठा सकती है। और इसके साथ हम टग ऑफ वॉर भी करेंगे और इसके साथ हम बहुत मज़े के एक्सपेरिमेंट होने वाले हैं। तो वीडियो में जुड़े रहिए। स्टार्ट करते हैं।